संगवारी हो ए वाले चूल्हा में तो बनत है यार अरबी पत्ता की रोटी यानी कि कोजई पत्ता की रोटी। और ए तरफ बनात है हमार दादी माँ हाँ करेला की सब्जी। देख सकते हो सब्जी पूरा बन गए है। हाँ मानथो धोथो बेटा तब है हाँ और आनथो हाँ। आ चाव छारू के कहा थो बेटा। अच्छा चाउर भी छरबे हाँ और धारावाही देखथस धुन्नी देखस देखा कौन से धारावाही देखथस। तो देख सकत हो यार ए तरफ हवे अरबी के पत्ता हमार माँ है दे तोड़े बार आहे संगवारी हो। इतना सारा है देखो ए तरफ पूरा है ना यही पास है यार। तो ये देखो हमार माँ है एकदम अच्छा तरीका से तोड़ा थे यार। और यही वाले जो अरबी के पत्ता है ना संगवारी हो कोचई के पत्ता एकरे बना है यार रोटी है ना अरबी के पत्ता के पकौड़ा वही वाले जो बोलता ना वही वाले हरे संगवारी हो। तो ये देखो अभी इतना सारा तोड़े इसमें जोहार जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो आज हमार घर में बना थे कोचई पत्ता की रोटी। और हमारे साथ में है हमार दादी माँ बनाते हैं यार कोचई पत्ता की रोटी। तो आप मतलब दिखाना चाहता हूँ ये देख सकते हो ये हरे कोचई पत्ता की रोटी इला हिंदी में बोलते हैं अरबी पत्ता। तो माँ इला बनाए के लिए सबसे पहले का करे पड़ते एमे पौले हाँ अच्छा मिर्च डाले हाँ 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 किसान डाले हाँ हाँ तब बना थन बेटा हाँ तब ये दे तेल दे के भूंजा था। हाँ। तो माँ सबसे पहली रोटी ला कैसे के मतलब एक पत्ता ला कैसे करे पड़ते एकर पत्ता ला धोए हाँ हाँ पौले हाँ हाँ। तब किसान डाल के साने हाँ तो एमे कौन से वाले पिसान डाले लगते चना पिसान। अच्छा चना पिसान डाले लगते ना। हाँ तो चना पिसान डाले के बाद इला उसने हो का उसने हाँ पैना दे में। अच्छा पहना दे के ना हाँ पैना दे के पानी का ना दे हाँ हाँ हाँ। अब उसने हाँ बेटा। अच्छा तो माँ इला ये कितना टाइम लगी इला बना तब ये भूंजा जाते अब हाँ होता है। अच्छा तो एमे सबसे पहले एमे प्याज भी डाले से है ना। हाँ प्याज डाले हाँ और सब ज्यादा डाले नून मिर्चा हाँ धनिया लहसुन धनिया लहसुन किसान हाँ। सब साने हैं। तो इला सबसे पहले आप मन हाँ काटे हो है नहीं छोटे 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 काटे हैं महीम रांध ले। अच्छा और का में बना सकता है सब्जी भी बना सकता है। सब्जी तक बन थे। हाँ तो संगवारी हो देख सकत हो यार आप मन हाँ एक ऊंचाई पत्ता के का नहीं बन जाते है ना। और खाए में कैसे है माँ यहाँ बने मीठा थे। अच्छा लगते बने मीठा थे। हाँ हाँ। तो संगवारी हो हमार दादी माँ हमेशा मतलब बहुत कर खास ना बरसात के मौसम में ज़्यादा बनाते हैं यार ये जो कोचई पत्ता की रोटी है अरबी पत्ता के पकौड़ा बोले जाते हैं। इला छत्तीसगढ़ी भाषा में इला कोचई पत्ता बोलता है। हाँ कोचई पत्ता बोलता है ना माँ। और लेकिन हिंदी में ना संगवारी हो हिंदी में अरबी पत्ता बोले जाते हैं। तो ये देख सकते हो दादी माँ बनाते मस्त से। और माँ इला कितना टाइम लग जाते इला भूंजत तब बोला आधा घंटा लगते भूंजा आधा घंटा है ना। बने भूंजाते तब मीठा थे अच्छा मिठाते दो संगवारी हो देख सकत हो हमन हाँ आज इला कब से बना था माते हाँ बहुत दिन के बना था। नहीं मतलब इला कब से स्टार्ट करे इस काली ज्वार बनाए के कल से स्टार्ट करे हाँ तभी भूंजा था। तो संगवारी हो कल शाम के स्टार्ट करे है अरबी पत्ता के जो रोटी है पकौड़ा है ओला बनाए के शाम के समय तोड़ के लाने है ना माँ। ओकर बाद शाम के समय ही इला उसने के सांझ का उसने हाँ अभी ये दे भूंजा था। हाँ संगवारी हो ए वाले चूल्हा में तो बना थे यार अरबी पत्ता की रोटी यानी कि कोजई पत्ता की रोटी। और ए तरफ बना थे हमार दादी माँ हाँ करेला की सब्जी। देख सकते हो सब्जी पूरा बन गए है बहुत ही एकदम स्पेशल लगत माँ सब्जी तो। हाँ भूंजे हैं नंगा तक तेल लगते करेला में बेटा तब अच्छा देख संगवारी हो एकदम तेल डाल के भुंजे है माँ हाँ। और अभी सब्जी के रेट बहुत ज़्यादा है कैसे माँ। हाँ करेला 40 रुपया किलो। अच्छा तो संगवारी हो आलू डाले हो बेटा तब वही से साग है। हाँ तो आलू एल डाल के बढ़ाए है ना माँ। आलू डाल के बढ़ा हुए थे भागवत बार जोरा था 2 फोड़। हाँ तो अभी सब जन खेत चले गए माँ। हाँ चल रही बेटा तुम जाबे महू हाँ मैं तो नहीं जाऊँ माँ नहीं जाता घर में रही लेकिन बाद में जाऊँ ले ठीक है बन जाई। हाँ तो संगवारी हो देख सकत हो यहाँ ये दे एक करेला की सब्जी एक तरफ बना थे और एक तरफ बना थे कोचई पत्ता की रोटी। एमा एल कोचई पत्ता के लौका बोल ढेंडा बोलथन ना माँ। हाँ ढेंडा बोलथन बेटा। हाँ तो हमार तरफ ढेंडा बोलथन यार हमार छत्तीसगढ़ी भाषा में ना इला ढेंडा बोले जाते। तो संगवारी हो देख सकत हो ये दोनों तरफ एक तरफ तो बन गए है एक अलावा कोई सब्जी बना है कमा हमारी भाजी बांधो बेटा काला पूरी अतरे हा ते धनबा। अच्छा तो संगवारी हो ए तरफ आप मन दिखा देता मैं हाँ दादी माँ हाँ आज सवेरे के बजे कुट गए माँ
5 बजे उठे हैं। 5 बजे के? तो 5 बजे के उठ के देखो पूरा पूरा काम लते करे ना माँ? तो हम करे हैं पूरा जितना भी रांधे के काम है वो लते करे है। रांधे के मैं करे हूँ। हाँ बाकी बूटल तो चाची करी से, पानी भरी से, हाँ। बारी झारी से, गोबर हेरी से। तो संगवारी हो एक तरफ बना है देखो दादी माँ। हाँ ये कौन सी सब्जी है माँ? हमारी भाजी। अच्छा खट्टा भाजी है ना। हाँ। तो देख 2 प्रकार के सब्जी बने हैं है ना। ये देख खट्टा भाजी है और एक तरफ बने हैं ये देख करेला की सब्जी और एक तरफ एक्स्ट्रा ये है एक्स्ट्रा है ना माँ। हाँ। अब एला कितना टाइम खाई घर के मन है? अभी खाई हूँ। अभी हाँ। सब जन? हाँ सब जन खाई और जाते हैं टिकरो बार ले खेत दे टिकरो बार। हाँ हाँ सुबह के नाश्ता हो गए है नहीं। हाँ। तो देख सकत हो संगवारी हो। अभी बना हुआ भूंजा था अभी। हाँ संगवारी हो देखो माँ हाँ अभी और का करे थे आप मन देख सकत हो। माँ कितना जन के लिए खाना बना था सवेरे? 9 जन बा राम था 9 जन। 9 जन हंस? हाँ 9 जन के लिए खाना बना था? हाँ खाना बना था। अच्छा तो माँ जैसे कि आप 12 महीना कितना जन 12 महीना 9 जन के लिए बनाते हो खाना है नहीं। और के टाइम रन था खाना? 2 टाइम रान था 12 महीना। 12 महीना 2 टाइम? एक फलता हूँ मारा फिर मारा था ऐसे तो लस्कट नहीं लगे माँ खाना रांधे में बार बार? बने नहीं लगे तभी हम अस्कट लगते नहीं हमरा रांधे बनी लगे अस्कट रांधे पर अस्कट नहीं लगे। ते हाँ अभी सवेरे 5 बजे के उठ के जात के 2 जात के सब्जी बना रही है नहीं। 2 जात के सब्जी बनाए हैं भात रांधे हैं बेटा ये देता जोरा था खेत पर। हाँ और भात भी रांध चुके हैं ऊपर से ढेंडा की रोटी और का रोटी अभी रोटी भी बनाबे है नहीं। रोटी बनाबो पाता रोटी है के झन बर? 2 जन बर बना हूँ आज तोर माँ बर बनाबो। तो माँ जैसे सवेरे ते 5 बजे उठथस तो फिर तो कितना टाइम लग जाते सब्जी वगैरह रांधत ले और ये सब भात वगैरह रांधत ले? 1.5 घंटा लगते। 1.5 घंटा में पूरा बना देथस? तनी बन जाए ऐसे का? हाँ भाई एकदम मतलब जल्दी जल्दी बनाथस है ना माँ। 2 टन चूल्हा बार देते और डबल चूल्हा हम बनाथस है नहीं। एक तरफ ये सिगड़ी वाला है ना। हाँ सिर्फ चाह देथन बेटा ये देखो भात लतो हो दे हां अभी भागवत खाई हां हो जाई। माँ ते हाँ तो सब झन ला खेत पहुँचा देथस खाना वाना बना के। ओखर बाद का काम करे पड़ते आप ला? मानथो धोथो जाले थे खेत खाता भात बासी बचे रही थे तेरे पोछ के आई उलट के तब है मानथो धोथो बेटा तब है और रांधथो। हाँ आ चाव छारू के कहा थो बेटा। अच्छा चाउर भी छरबे? हाँ घर के चाव है तेरे छारू। अच्छा घर के चाउर है हल्का से। अच्छा तो इतना सारा हर दिन काम करथस तो तोला अस्कट नहीं लगे माँ हर दिन थोड़ा से मन? हाँ करबो अस्कट लगी ता कमाए न लगी चे जांगर के चलत ले। अच्छा तो मतलब कमाना छे इसे करके आप हाँ ये सब काम करते हो है ना। और कमाथो तो आप ला कैसे लगते माँ? कैसे लगते बने लगते अस्कट उसकट नहीं लगे। और धारावाही देखथस धुन नहीं देखस? देखा कौन से धारावाही देखथस? सब धारावाही देखथन। ता अभिन कौन से वाले चलत है तोर? कौन से वाले देखथस? मोर तो सुरता नहीं रहा है। सुरता नहीं रहा है। अच्छा तो हर दिन वो एक ठन टीवी में देखथस माँ वो दंगल चैनल में आते नहीं? चकोरी? अच्छा चकोरी बोलते ना बोला। अब मैं तो नहीं जानो ते देखा थी भाई। देख सकत हो ये जो कुचई पत्ता की रोटी है ना ये पूरा एकदम बन चुके हैं एकदम अच्छा तरीका से भुंजा गए हैं। अंशु ला दे दे माँ एक ठो दे रे। हाँ तो संगवारी हुए हरे मोर माँ तो माँ हाँ दे थे अंशु ला एक ठो खाता अंशु। वो भी दे दे कान्हल भी दे दे एक ठो कान्हल। तो संगवारी हो अभी आप मन ला मैं दिखाना चाहता हूँ एक तरफ हमार दादी माँ हवे एक तरफ सामने तरफ है ना। तो ये देख सकते हो हमार दादी माँ हाँ सब झन के लिए खेत जाते हैं ना अभी तिखर मन के लिए पूरा झन के लिए अभी जोरा था है ना माँ। बेटा खेत ले घी की के। हाँ ये देख सकते हो संगवारी हो पूरा झिल्ली में जोरा थे। और ये देख सुमित कैसे खाते देख सब के सब अभी खाए बर भेड़ गए है मन हा। ये देख मजा आते कान हाँ कितना मजा आ रहा है। लाथे बने बोले बा एकदम मस्त से देखो इतना सारा एक कितना आधा किलो होगी का माँ? हाँ आधा किलो है। तो संगवारी हो ये देख सो फिर से जातन हमन हा। अब अभी वो का सब्जी बनाथस माँ का बनाबे अभी? अब कहीं नहीं बना। तो माँ है देखो बनाते। और सुमित कैसन वाले मांगा थसते हैं? अब देख सकते हो ये जो ए वाले होते ना संगवारी हो ये वाले जो एकदम एक पतला पतला रहते ना ये बहुत अच्छा रहते।
और देखो रोटी बनात बनात माँ है तरफ रोटी बनाते दोनों काम में। और देखो दो ये चूल्हा में ना दो सब्जी एक साथ बन जाते। तो अभी रोटी बनाते माँ है और ये देख सकते हो रोटी ला कैसे जला दे यार एक ठन ला। अरे सुमित हाँ कोई पत्ता भूखनी भूखनी दे थोड़ा नहीं खाओ की। हाँ तो चलो कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। और अमन है देखो ये तरफ खाते कोचई पत्ता की रोटी जी, एकदम मस्त से लगते। पूरा एक घाम मत खाना जी, आराम से खा। एक के घाम मुंह में डाल दिस पूरा। गरम गरम ना भला खा दे रे नहीं का। हाँ ये देख रही। तो संगवारी हो अभी रोटी एकदम कितना सारा रोटी बनाबे माँ? बहुत सारा मतलब के ठन बन जाही इतना रोटी है ऐसे बोला था। 10-15 ठो बनाबे है ना। तो 10-15 ठो रोटी के बनत ले आप ला लगी कितना 5-10 मिनट 15 मिनट में 10 रोटी 1 मिनट लगती मतलब है ना। तो संगवारी हो इस तरफ अमन ये जो ढेंडा खात है कोचई पत्ता के जो रोटी है ओला खाए में आप ला कितना अच्छा लगा था, कितना स्वाद है में? बहुत अच्छा लगा थे, खाए में मजा आते। कोई कमी तो नहीं है ना? कहीं कमी नहीं है। तो हाँ बोल ना छेना। अच्छा ये आगे में धराए बर है ना। तो अच्छा आगे भी पूरा अभी तो जला थे कामा ठीक इतना तो जल्दी से कही ओखर लिए। हाँ तो संगवारी हो माँ हाँ छेना मंगा थे, देख सकते हो छेना ऐसे होते है ना। तो एला चूल्हा में धराए बर यहाँ दे तो ये देख सकते हो मैं छेना लेके आ गया हूँ। माँ अच्छा से एला छेना ला धरा देते हैं। ये पूरा ला एकदम अच्छा तरीका से उतार चुके हैं और हाँ मांझू धोऊँ करके एकदम अच्छा से सब लोग व्यवस्थित करके रखे हैं। माँ ये हमारे ये अलमारी में का रखा है अभी? ढेंडरा है। हाँ और का है? बरबाटी साग है, भाजी साग है बेटा। अच्छा हाँ तो देखो संगवारी हो हमारे जितना भी सब्जी वगैरह है ना घर में जो अब वापस वाला हम एक जगह एकत्रित करके रखना रहते ना। तो यही वाले जो अलमारी है ना ये छोटे से है यार लेकिन अंदर बहुत बड़े हैं है ना। तो देख सकते हो आप मन एक तरफ देखो मैं यहाँ दिखा देता हूँ आप मन ला। ये देखो ए में देखो इतना सारा ए में मिर्चा है यहाँ भोंगर्रा मिर्चा बोलते ना वही वाला मिर्चा और ए में ढेंडा है। तो यार ये अलमारी में इतना सारा ये हवे और अरे यार एक ठन मिर्चा गिर गए। कुछ नहीं हुआ इसे ठीक ठाक है रख देता हूँ। तो अब एक तरफ देखो खट्टा भाजी है, एक तरफ बरबट्टी साग है। हमारे घर में ना एकदम मस्त पीला पीला फूल है। ये कौन से फूल है माँ? ये वाला कौन से फूल है दे? अच्छा केसरिया फूल। तो संगवारी हो ये शंकर भगवान में चढ़ते। अच्छा हाँ केसरिया फूल यार जो अगर एक फूल अभी चढ़ा दे तो आप मन है ना तो ओखर से मतलब सोना चढ़ गए करके बोलते भगवान में सोना के बराबर होते ये एक फूल है ना चढ़ाए से। यह तो वैसे पत्थर चट्टा है वह पत्थरी के दवाई वाला ये हाँ ये पत्थर चट्टा है। तो संगवारी हो देख सकते हो इतना सारा बरसात के मौसम में ही लगा है यार हमारे फूल बहुत ही अच्छा है। तो आप मन भी यार फूल वगैरह लगाया करो अपन घर में, घर की शोभा बढ़ाने वाला होते जो फूल ही होते यार है ना, अच्छा लगते घर में। तो संगवारी हो एक तरफ जाते हमारे दादी माँ पूरा बर्तन वर्तन ला धर के मांझे बर। अच्छा थोड़ा थोड़ा रही से मतलब वो खेत गिस तिखर मन बर जोरे से है ना। हाँ तो संगवारी हो देख सकते हो यार आप मन हमारे घर के ऐसे ऐसे काम होते यार है ना। और एक तरफ देख सकते हो संगवारी हो ये पूरा हरियाली जो वातावरण है ना ये हमारे घर के कोठार में लगे हुए हैं। एक से एक सब्जी वगैरह लगे हैं। अभी तो यार अभी छोटे छोटे हैं, बड़े बाढ़ी तो फिर कुछ हम मिल जाए इसे करके सोचा था यार अब मेहनत भाई कर सकता ना अपन मन है ना। चैनल ला सब्सक्राइब कर दो। हाँ तो देख सकते हैं यार संगवारी हो जितना हो सके ना ये सब के सब मतलब फुल सपोर्ट कराते यार ये मन है यार हमेशा ना मोर चैनल ला सब्सक्राइब करे के बारे में ही बोलते ये मन है। तो यार आप मन है यार चैनल ला सब्सक्राइब कर दो यार ठीक है संगवारी हो। जय सिया राम।